Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padana Sahagana Lalita Sri Vishakhanitansa Om Jnana Divyam Dasya Jnananjana Talabhya Chakshur Nulitam Yena Tasmai Sri Gurave Namah Namam Guru Devaya Vimati Samamartaye Sri Sri Mata Bhakti Sri Rupa Siddhanti Prabhava Sri Mahatmane Namayam Vishnu Padaya Radhivaya Priyatmane Sri Sri Mata Bhakti Vedanta Narayana Iti Namine Namayam Vishnu Padaya Vacharya Singha Rupini Sri Sri Mata Bhakti Vedanta Narayana Iti Namine Namayam Vishnu Padaya Vacharya Singha Rupini Sri Sri Mata Bhakti Prajnana Keshava Iti Namine Adhimartha Charitraya Svasrita Nancha Palini Jivadukhe Sadatraya Sri Nama Prema Dayini Namayam Vishnu Padaya Krishna Prishthaya Bhutale Srimate Bhakti Siddhanta Saraswati Iti Namine Sri Vajavanadi Devi Daitaya Kripadvaye Krishna Samandha Vijana Daini Prabhave Namah Madhurya Jala Premanya Sri Rupa Nuga Bhaktita Sri Gaura Karuna Sakti Vigrahaya Namaste Namaste Gaura Vani Sri Murtai Dinatarini Sri Rupa Nuga Virudhava Siddhanta Dhanta Harini Namo Gaura Kishwaraya Saksat Varagya Murtai Vipralambhara Sambodhai Adhaputaya Dinama Nama Bhakti Vinadaya Sachidananda Namini Gaura Sakti Swarupaya Rupanu Gavarayati Gaura Abhibhava Mishitan Nirdishtasvajanamriya Vaishnava Sarvabhama Sri Jagannathaya Te Nama Vanchakalvadarubhashta Kripasindhubhaivacha Patitanam Pavanibho Vaisnavibho Namo Nama Vrindaya Kulashidatvai Priyaya Keshavasvacha Krishna Bhakti Pradevi Satyavatai Namo Nama Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Kriyadvaita Gadadhar Srivasadhi Gauru Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Hare Te Chaturmukha Hare Krishna Seva Brahma Hare Te Nara
Thank you.
Hare Hare Bo. Gurave Gaurachandraya Radhikaya Istadaya Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Namo Vanchakalabhadaru Vaisya Kripa Sindhu Vaivacha Patitayam Pavaripho Vaisnavi Namo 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 Mahavadanyaya Krishna Prema Pradaya Te Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaura Tushe Nama Hey Krishna Karuna Sindho Dina Bandhu Jagatpati Gopesa Gopika Kanto Sri Radha Kant Namastute Tapta Kanchana Gaurangi Rate Vrindavanishwari Vrishabhanishwate Devi Pranama Vrindai Prasidhai Priyai Kesavas Sacha Krishna Bhakti Pradevi Satyavatai Namanama Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Kriya Advaita Gata Narasimha Sadi Gauru Bhakta Vrinda Balahari Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Ram Hari Ram Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Sarvatham Mere Gurupad Padma Vitrila Pravishna Vishnu Pada Shrodra Sadasri Sri Sri Madhu Bhakti Sriru Sridhar Goswami Maharaj Ke Charna Dhamalami Ananda Kuti Sashtanga Kandavar Pranam Karta Tatpasyat Parishikhya Gurupad Padma Nitalila Pravishna Vishnu Pada Shrodar Sadasri Sri Sri Madhu Bhakti Vedanta Srila Narayana Goswami Maharaj Vicharna Sarjami Sradha Goswami Arpana Kartam Upasthit Vaisnava Vaisnavi Mata Pitai Bhai Vai Savi Gopi Jatha Yogya Pranam Kartam Hare Krishna Gatagalya Hum Log Sravan Kar Rahe The ग्रंथ का नाम क्या था माधुर्य कादंबिनी माधुर्य मतलब मधुरता का और कादंबिनी मतलब मेघमाला मेघमाला इसलिए मधुरता में कहते सबसे जो मधुर है भगवान की प्रेम माधुर्य गुण माधुर्य उनकी लीला माधुर्य उनकी वेणु माधुर्य इसलिए वही कृष्ण जब कलयुग में श्री राधा रानी के भाव को लेकर के आते हैं एक में तो कृष्ण का माधुर्य बहुत ही मीठा लेकिन अगर उसमें राधा रानी की माधुर्य मिल जाए तो और भी ज्यादा मीठा हो जाता है इसलिए कहते हैं कि जो माधुर्य जो कादंबिनी है जो मेघ माला है किसकी श्री मन चैतन्य महाप्रभु की कृपा रूपी मधुरता महाप्रभु बड़े ही दयालु महाप्रभु बड़े दयालु इसलिए इतने दयालु महाप्रभु कितने दयालु है महाप्रभु ने जब प्रेम रूपी जब प्रेम को उन्होंने वितरण किया उन्होंने दीन हीन पापी तापी दुखे कष्ट उन्होंने किसी को भी नहीं दिया सबको उन्होंने प्रेम दिया है कहते जे आगे पढ़े तारे पढ़े निस्तार जो एक बार केवल सामने आकर के महाप्रभु की शरण में आ गया प्रभु मेरे अपराध को माफ कर दो फिर महाप्रभु ने कुछ भी नहीं देखा उनको उन्होंने कृपा कर दिया उनको भी महाप्रभु ने कृपा की इसलिए श्री प्रेमानंद ठाकुर कहते हैं ए मन गौरांग बिना नहीं आर कहते महाप्रभु जैसे और कोई जगत में है ही नहीं बोले हे न अवतार हवे की होए छे हे न प्रेम परचा महाप्रभु जैसे अवतार कभी हुए हैं कभी हुए नहीं कभी हुए नहीं उन्होंने जो प्रेम का प्रचार किया है ऐसे प्रेम का प्रचार कोई भी कर ही नहीं सकता है बोले क्या किया उन्होंने बोले दुरमति पतित पाषंडी प्राणिना मारी लकारी
हरि नाम दिया हृदय सोधिला जाचिया हरे हरे। उन्होंने दुरापति पतित पाषंडी पाखंडी प्राण नाम मारे लगे महाप्रभु किसको मारे, लेकिन कृष्ण ने कोई उल्टा उल्टा किया ना, चक्र उठा दिया, राम ने धनुष उठा लिया, लेकिन महाप्रभु किसी को उन्होंने कभी जान से कभी नहीं मारे, उनकी सर भी फोड़ दिया, कौन माधाई है जगाई माधाई सर भी फोड़ दिया, बोले भले ही तूने मेरे सर फोड़ दिया भैया, एक बार श्री मेरे प्रभु का नाम लो है, एक बार श्री हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, एक बार केवल मेरे प्रभु का नाम ले, इसलिए प्राण का हरि नाम दिया हृदय से दिला, जैसे कृष्ण मारे राम मारे, लेकिन इन्होंने क्या किया, मारा थे मारे नहीं ऐसे नहीं मारे थे, लेकिन ऊपर का शत्रु ने अंदर का शत्रु को मार दिया, हमारे अंदर में जो काम क्रोध लोभ मोह मद मात्सर्य ये गंदी चीजें उन्होंने खत्म कर दिया, ये चीज को खत्म करके कृष्ण मारने पर कहते हतारी गति दायक, उनका हाथ में जो मरेगा ना उनको मुक्ति मिल जाएगी, राम का हाथ में मरेगा मुक्ति मिलेगा, लेकिन उन्होंने दूसरे जीवन में मुक्ति दिया, ये इसी जिंदा रहते रहते इसी शरीर में किसको नहीं दिया, लेकिन महाप्रभु ने इसी शरीर में इसी जीवन में उन्हें दिखा दिया है, जगाई माता जैसे व्यक्ति बड़े बड़े और बड़े बड़े पाखंड इसी जीवन में प्रेम दे करके दिखा दिया, इसलिए उन्होंने प्रेम कौन सा प्रेम दिए, बोले छोटे मोटे प्रेम नहीं दिए उन्होंने, बोले ब्रह्मा विरिंचि रांचित प्रेम, जो प्रेम को ब्रह्मा शंकर नारद लक्ष्मी जो प्रेम के लिए तरसते हैं है? वो दुर्लभ प्रेम को उन्होंने प्रदान किया, और कोई परिश्रम नहीं, उद्धव तो दास बनकर तपस्या कर रहे हैं, अभी भी लक्ष्मी बैठ करके तपस्या कर रहे हैं, लक्ष्मी जैसे व्यक्ति, नारद कितने कठोर तपस्या किया है, इन लोगों ने कठोर तपस्या की ब्रज प्रेम को पाने के लिए, लेकिन कलि युग में महाप्रभु इतने दयालु, ज्यादा कोई परिश्रम करने का जरूरत नहीं, हाथ में तो ताली बजा दो है, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम प्रदान किया, इसलिए यहाँ पर कहते हैं उठिला प्रेम कन्या चौधरी के बेड़ा, जो प्रेम ऐसे उपना प्रेम ऐसे उपना, उन्होंने चार तरफ में बेड़ा मतलब होता है चार तरफ में घूम रहे, बोले क्या घूम रहे, बोले कहाँ पापी तापी दुख कष्ट कहाँ है, दुखी कष्ट है कहाँ पर है, इसलिए कहते सब जीव पार होला प्रेम रे बाता से, कहते प्रेम के हवा में ना सबको ने उधार कर लिया, प्रेम के हवा में सबको ने उधार कर लिया, इसलिए श्री भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं दयालिताई चैतन्य बोले नाचरे हमार मन, हमारा जो मन है निताई चैतन्य बोल करके मेरा मन नाच उठे, क्यों, बोले ए मन दयालता नाही है मार के प्रेम दे अपराध दूरे जावे पावे प्रेम दयाल नीताई चैतन्य बोले न
इसलिए कहते भैया कहा जो मैंने ना महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु नाम को लेकर नाच उठे बोले क्यों बोले मार खा कर किसने प्रेम दिया है दूसरे अवतार में थोड़ी सी इधर उधर हो गया ना जितने पूरा खत्म कर दिया लेकिन यहाँ पर मार दिखाई है मार इसलिए कहते मेरे कहना ताई भोली की प्रेम दिवना इसलिए श्री नित्यानंद प्रभु बोल रहे हैं भले ही तुमने मटकी मार कर मेरे सर फोड़ दिया मधुरता किस चीज की मधुरता बोले महाप्रभु की मधुरता है उनने जो आप आज चंडाल सबको उनने जो प्रेम प्रदान किया है वो जो प्रेम प्रदान की उसी चीज के मेघ की माला है उस चीज के मेघ की माला ये ग्रंथ है इसलिए ग्रंथ का नाम रखा माधुर्य कादंबिनी महाप्रभु जो महामाधुर्य का प्रदान किया है कौन सा माधुर्य था है कहते श्री राधा रानी की निकुंज सेवा उन्होंने सबको उन्होंने प्रदान किया है वो निकुंज लीला प्रेम को उन्होंने प्रदान किया है इसलिए उसको बाद में कहते हैं कहते ये श्री पहले तो भक्ति था लेकिन ये भक्ति रस नहीं था भक्ति रस नहीं था लेकिन ये भक्ति को जो रस रूप में जो परिवर्तन किया जो भक्ति को जिसने रस रूप प्रदान किया बोले किसने रस रूप प्रदान किए है कहते श्री रूप गोस्वामी है श्री रूप गोस्वामी उन्होंने भक्ति को रस रूप में प्रदान किया सब जानते थे भक्ति भक्ति है भैया भगवान की भक्ति करो सारा दुनिया में देखो हाँ भगवान की भक्ति करते हैं वह भक्ति है क्या चीज भक्ति को संज्ञा क्या डेफिनेशन किया है हाँ? इन्होंने जो भक्ति की उन्होंने डेफिनेशन को उन्होंने प्रदान किया है हाँ? जो भक्ति की डेफिनेशन जो प्रदान किया श्री रूप गोस्वामी ने भक्ति की डेफिनेशन उन्होंने प्रदान किया है इसलिए शांत रस है दास्य रस है सख्य रस है बात्सल रस है मधुर रस वो रस क्या चीज है रस होता है कैसे कभी रस मिला है अगर जैसे पानी है उसके अंदर में थोड़ी सी बढ़िया पानी मिश्री डाल दो बढ़िया हो गया नींबू डाल दो और बढ़िया और रुला क्या बोलते उसको डाल दो और भी बढ़िया थोड़ा कॉर्पोरेट डाल दो और भी बढ़िया हो जाए इसलिए उन्होंने इसलिए सात्विक व्यभिचारी है? उसमें चार सामग्री का उन्होंने नाम लिया है इसलिए अनुभाव विभाव सात्विक और व्यभिचारी उन्होंने चार चीज लिया है ये चार चीज मिलकर के रस होता है अनुभाव सात्विक व्यभिचारी वो सब चीज देख लेकर कैसे रस बनता है वो अद्भुत रूप में बताए रस बनेगा कैसे रस बनने का तरीका क्या उन्होंने बताया और उस सारी भक्ति की सख्य रस का क्या डेफिनेशन बाचल रस की डेफिनेशन किया श्रृंगार रस की डेफिनेशन किया फिर ये श्रृंगार रस सर्वश्रेष्ठ क्यों ये श्रृंगार रस है कहते श्रृंगार रस में भी स्नेह मान प्रणय इसको कहते हैं किसको मतलब इतने अद्भुत उन्होंने भक्ति को जो एक ग्रंथ है जिसका नाम उज्ज्वल निर्मल ग्रंथ है उन्होंने क्या क्या बताया है ना आप सो सुन सुन करके दंग रह जाओ जो भक्ति की स्नेह कहते किसको मान कब होता है प्रणय कब होता है राग इसको कहते हैं अनुराग इसको कहते हैं है? सात्विक व्यभिचारी किंचित भाव है जब एक साथ में सारे भाव कहते हैं इसलिए इस चीज उन्होंने जो बताए है विभाव अनुभाव सात्विक अद्भुत अद्भुत उन्होंने रस की उन्होंने विवेचना दी है इसलिए कहते हैं भक्ति को जो रस रूप प्रदान किया श्री रूप गोस्वामी इसके लिए बताए हैं जम कलि रूप शरीर नाधारत तम ब्रज प्रेम महानिधि कुटिल को कौन होगा अगर श्री रूप गोस्वामी नहीं होते ना हैं जगत में अगर नहीं आते कहते ब्रज प्रेम रूपी महाज जो कुठरी को मतलब जो जो कपाट है हैं उसको कौन खोलता इसलिए गुरुदेव कहते हैं उस प्रेम रूपी जो खजाना जो भंडारा बंद था वो प्रेम बंद था लेकिन उसमें गुरुदेव कहते उसमें दो कपाट था दो दरवाजा था पहले दो दरवाजा क्या है
कहते एक भक्ति रसामृत सिंधु ग्रंथ, दूसरा है उज्ज्वल ग्रंथ, ये दो इसकी कपाट है, दो इसके दरवाजा है। अगर दर्जा में अगर ताला बंद हुआ हो थोड़ी बहुत धन हमें मिलेगा है, अगर कोई खोलने वाले हो तब तो कोई मिलेगा। इसलिए चाबी काठी महाप्रभु किसको दिया, सबको नहीं दिया, रूप गोस्वामी को दिया। बोले क्यों? बोले ये होनहार व्यक्ति, ये होनहार व्यक्ति अगर तुम चाबी काठी था ना, ये इसको नष्ट नहीं करेगा, वो धन को सुरक्षित रखेगा, धन को सुरक्षित रखेगा। इसलिए उन्होंने उनको चाबी काठी दिए प्रयाग में, और इन्होंने क्या किया, उन्होंने खोले खोल करके आप और हम जैसे व्यक्तियों को वो भक्ति किस डेफिनेशन किया, भक्ति कहते हैं किसको है, भक्ति होगा कब, ये सब जो बात बताए ना, कहते श्री रूप गोस्वामी। इसलिए जब कलि रूप शरीर नाधारत तम ब्रज प्रेम महाकुटनिक को लुभारत को जान तो हाँ मथुरा वृंदावन। अगर वो नहीं आते हैं ना कि वृंदावन मथुरा को किसने प्रकाश किया, इन लोगों ने प्रकाश किया, हमें पता ही नहीं चलता कृष्ण कहाँ बंसुरी बजाए, कहाँ गैया चराए, कहाँ गिरिराज गोवर्धन, कहाँ नंदगांव, कहाँ बरसाना है, कहाँ पर कृष्ण क्या क्या लीला किया। कहते ये रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी को महाप्रभु दोनों को भेजे। बोले किस रूप में? पाठाई में दो सेनापति, उनको उदाहरण देते हैं दो सेनापति। सेनापति किसको कहते हैं? सेना को जो भक्ति उसका जो कंट्रोल करने वाले, बोले ये भक्ति जगत के यही कंट्रोल करने वाले ये दो सेनापति, ये दोनों आगे चलने वाले। सेनापति आगे चलता है ना, उसको पीछे पीछे सब सैन्य सामंत चलते हैं। इसलिए ये दो सेनापति इनको पीछे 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 सब भक्त समाज इनको पीछे पीछे चलते हैं। इसलिए उन्होंने ये दो सेनापति को भेज करके फिर उन्होंने सारे धाम को प्रकाशित किया, मथुरा वृंदावन सब धाम को उन्होंने प्रकाशित किया। और एक अर्थ कहते हैं को जानत मथुरा वृंदावन, एक अर्थ है ये वृंदावन मथुरा को कौन प्रकाशित करता, दूसरा अर्थ होता है मथुरा वृंदावन हम सब जाति सब बराबर है, मथुरा में वृंदावन नहीं, मथुरा में जितने भी भगवान की भक्ति है लेकिन वो ऐश्वर्य भक्ति है। वहाँ के तीन तरह का रति बताया, एक साधारण रति, एक सामंजस्य रति और एक समर्थ रति। कल आपको पूछूंगा इस अध्ययन से। इसलिए पहले साधारण रति, साधारण रति किसकी प्रेम है, बोले गोपचा की, इसकी रति साधारण। बोले साधारण मतलब क्या, जैसे कृष्ण जब मथुरा में गए और तीन जगह से कुबड़ी थी, जब ठाकुर जी उसको सीधा कर दिए, सुंदर बना दिए, इतने उसने कपड़ा पकड़ लिया, बोले प्रभु ये रूप आप ही दिया, इसको आप ही उपभोग कर सकते हो। कृष्ण ने कहा तेरा शर्म नहीं लग रही, ताऊ भैया खड़े जेठ जी सामने मेरे कपड़ा पकड़ कर खेच रहे हो, इसलिए अभी नहीं, जब मैं कंस को उद्धार करके आऊंगा तब आऊंगा तेरे घर में, तभी आऊंगा। इसलिए इसकी जो रति कृष्ण को प्रति उनकी जो भावना है ना, इसका अंदर में यद्यपि दिव्य अपराकृत है लेकिन यहाँ पर कृष्ण को पकड़ करके अपना भोग वासना के लिए जो चाहती है, कृष्ण को कहता आप ही इसको उपभोग कर सकते हो, इनकी प्रेम साधारण प्रेम। कहते सामंजस्य प्रेम, बोले किसकी, बोले महिषियों का, मथुरा की जो प्रेम सामंजस्य, बोले सामंजस्य मतलब क्या है, कहते ये यद्यपि कृष्ण को प्रेम करती है लेकिन इनका प्रेम बंटवारा है। बोले क्यों, बोले इनकी सबके दस दस बेटे और एक एक बेटी। आप इस संसार में देखना तब तक स्त्री एक अनिष्ट होकर के पति का सेवा करती है, सब कुछ दान मन सब कुछ पति में ही डूबा देती है पत्नी। बोले कब तक, बोले बच्चे जब नहीं हो जाए, लेकिन जब बच्चे हो जाते हैं ना फिर क्या होता है, स्त्री की प्यार तक कहाँ चली जाती है, बच्चों में। पति को तो प्रेम करती है, करने पर भी वो कुछ पति को करती है और कुछ बच्चों को करती है, इनका प्रेम दो भाग में बट गई। इसलिए वो जो प्रेम को बताए ये सामंजस्य रति है इनकी, लेकिन जो समर्थ रति बोले किसकी, बोले गोपियों की। बोले क्यों, इनकी संसार कुछ है पति बेटा कुछ नहीं, इनके कोई इनके बच्चे बच्चे उनको कुछ नहीं, उन्होंने जो प्रेम है ना एक अनिष्ट होकर के तन मन सब कुछ उन्होंने कृष्ण को प्रदान किया। इसलिए कृष्ण इसी प्रेम में संपूर्ण रूप में कृष्ण भसीभूत है कृष्ण। इसलिए तो कृष्ण गोपियों को कहते हैं ब्रह्म
ब्रह्मा जी से परमाणु लेकर के तुम्हारी ऋणी को नहीं चुका सकता, क्यों? एक अनिष्ट होकर के सारा दुनिया प्रेम को तुमने त्याग दिया, मेरे लिए सब कुछ तुमने त्याग दिया, इसलिए तुम्हारी प्रेम में संपूर्ण बसे हुए तुम। इसलिए श्री रूप गोस्वामी ने इस सब चीज को उन्होंने दिखाया, मथुरा किया, वृंदावन किया, मथुरा की प्रेम ये माधुर्य साथ में ऐश्वर्य मिश्रित है। यद्यपि कृष्ण को मानते हैं पति, लेकिन वहां पर ऐश्वर्य मिश्रित है। अगर कृष्ण थोड़ा टांग देते ना सत्य भामा को, है जब उन्होंने गोपियों की प्रेम को देख कर ईर्षा हो गया, बोले सत्य भामा नंदिनी जानती हो तुमको हमने क्यों प्रेम करते हैं, क्यों प्यार करते हैं? इसलिए गोपियों की कुछ कुछ भाव तुम हम लोगों का अंदर में मिलता जुलता, इसलिए। लेकिन हम तो गोपियों के बगैर उस किसी को भी नहीं जानता, ब्रजवासी के बगैर मैं कुछ भी नहीं जानता हूँ, चूंकि उनकी थोड़ी थोड़ी गुण तुम्हारे अंदर में है इसलिए मैं तुम लोगों को प्रेम करता हूँ। तुमको सब निकाल दूंगा, तुमको सब गर्जे निकाल दूंगा, चुप हो जाती है। इसलिए अगर ब्रज में देखो, अगर कृष्ण अगर गोपियों को बोलते हैं ना यहाँ से निकल जा, बोले हम क्यों निकले, तू निकल जाए यहाँ से, बोले तू भी कुछ जैसे निकल जा, मतलब उनकी भक्ति भक्ति दृढ़ भक्ति उनकी भक्ति। इसलिए कहते को जान मथुरा वृंदावन है, जैसे कहते भक्ति तीन तरह का है, कितने तरह का, तीन तरह का भक्ति, क्या क्या है? जैसे स्वरूप सीता भक्ति, आरंभ सीता भक्ति और संग्रह सीता भक्ति, ये सब चीज पुष्कर कभी जिंदगी में सुने, ये आरंभ सीता भक्ति किया, संग्रह सीता भक्ति किया, ये स्वरूप सीता भक्ति किसको कहते हैं, सब उन्होंने सब के सब उन्हें डेफिनेशन देकर बताया। आरंभ सीता भक्ति कहते हैं, है? आरंभ सीता भक्ति कहते हैं जैसे भक्ति तो कर रहे हैं, भैया एक सुंदर हम स्कूल बनाएंगे, नहीं तो बड़े सुंदर हम खेती करेंगे, हैं? खेती करेंगे, खेती करके उसमें जो साग सब्जी होएगा ना, उसमें जो साग सब्जी होएगा उसको बेच करके जो पैसा आएगा उसमें क्या करेंगे, ठाकुर जी की सेवा में लगाएंगे, उसकी सेवा में लगाएंगे। बोले कब सेवा में, तुम्हारी पहले एनर्जी कहाँ गई खेती करने में? आपको पता खेती करते समय भगवत स्मरण कर जाएगा, सारी खेती में गया तुम्हारी एनर्जी, फिर खेती में इतना परिश्रम करके फिर उसने कोई बिजनेस किया, बिजनेस में सारे एनर्जी तो बिजनेस में गई तुम्हारी, बिजनेस करके फिर उसमें जो पैसा कहीं आएगी फिर वो पैसा वो कहाँ लगाएंगे, फिर उसमें जा करके ठाकुर जी को लगाएंगे, जो ठाकुर जी को लगाने के लिए जाओगे हाँ उसमें सुकृति तो बनेगी, उसमें तो सुकृति बनेगी, लेकिन बनने पर तुम्हारी एनर्जी कहाँ चली गई, सब के सब उसी काम में सब के सब एनर्जी चली गई, हाँ लास्ट में पैसा वो ठाकुर से वापस वो आरंभ कर रहे हैं, ये करके ऐसे करके बिजनेस को ऐसे बढ़ा करके बिजनेस को फला फुला करके हमने जा करके बिजनेस में जो प्रॉफिट होगा ना फिर उसको कहाँ पर लगा देंगे, ठाकुर के सेवा में आरंभ कर रहे हैं, लेकिन घूम फिर कर सेवा में लगेगी तो, लेकिन वो आरंभ सीधा भक्ति कहते हैं। संग सीधा भक्ति किसको कहते हैं, संग सीधा भक्ति किसको कहते हैं, जिसमें कर्म और ज्ञान के गुण की प्रधानता हो, कर्म और ज्ञान के जो गुण हैं जो भक्ति के संग हो जाते हैं उसे कर्म संग सिद्ध भक्ति कहते हैं। उसमें उसमें संग सिद्धा जो संग में भी मिल करके सिद्ध हो जाते हैं, जैसे वैष्णव का बताया 26 गुण है, कितना गुण है 26 गुण है, लेकिन उसमें एक अंगी और सब अंग है, एक अंगी और सब अंग है, जैसे कृपालु ये वैष्णव का गुण है, अकृत द्रोह किसको द्रोह नहीं करते, सत्य साथ सत्य वस्तु ग्रहण करते हैं, सबको बराबर देखते हैं, निर्दोष है, बड़े दयालु है, कहते भैया इसी जगत में एक साधारण व्यक्ति को अंदर में भी गुण दिख सकती है, साधारण व्यक्ति को अंदर में भी सारे गुण को दिख सकती है, लेकिन वो 26 गुण में एक था, अगर इसको साथ में अगर ये सारे गुण नहीं मिले ना ये सबके सब बेकार, ये तटस्थ गुण है, स्वरूप जो मूल गुण है जो स्वरूप लक्षण गुरु है कृष्ण ही का सारनाम, इसलिए संग में मूल कौन गुण है, एकमात्र कृष्ण चरण में शरणागति होना, अगर इसको साथ में अगर ये सारे गुण मिल जाती है कृपालु अकृत द्रोह सत्य सार सम संग में मिलकर तो सिद्ध हो जाती है, अगर ये 25 गुण अगर किसके अंदर में है
लेकिन कृष्ण भक्ति नहीं करता, एक निष्ठ कृष्ण के शरण नहीं, वो सारे गुण तुम्हारी बेकार है, सारे गुण तुम्हारी बेकार है। लेकिन अगर ये एक गुण को अंदर में मिल जाए तो फिर तो सिद्ध हो जाए, नहीं तो सब के सब असिद्ध है। इसलिए कहते स्वरूप सिद्धा भक्ति किसको कहते हैं, मतलब जो डायरेक्ट जिसको अंदर में कोई मिलावट नहीं, जैसे भगवान को साक्षात रूप में उनका हरिनाम कर रहे, डायरेक्ट ठाकुर का जो सेवा कर रहे हो, डायरेक्ट जो भगवान के साथ में बीच में कुछ रुकावट नहीं है, कनिष्ठ होकर के कृष्ण के शरण होकर के डायरेक्ट जो भक्ति कृष्ण को प्रति कर रहे हैं, कहते ये कौन सा भक्ति, स्वरूप सिद्धा भक्ति। कहते इसका जो डेफिनेशन रूप गोस्वामी दिया है ना, बहुत अच्छे अच्छे डेफिनेशन दिया, भाव की डेफिनेशन किया, प्रेम कहते हैं किसको, साधन कहते हैं किसको, ये अद्भुत अद्भुत जो रूप गोस्वामी जो किया है ना, ये चीज दुनिया में और कहीं नहीं। इसलिए कहते पहले भक्ति तथा भक्ति, लेकिन पहले भसित था लेकिन भक्ति रस नहीं था, लेकिन भक्त भक्ति को जो रस रूप का जो प्रदान किया किसने, श्री रूप गोस्वामी, उसने बताए जैसे बड़े सुंदर सुंदर फूल है, बड़े सुंदर सुंदर फूल है, लेकिन मधुकर क्या करता है, मधुमक्खी क्या हर फूल के ऊपर बैठता है, बैठ बैठ के हर से उसने हर फूल से क्या करता है, शहद लेता है, और शहद को लेकर सुंदर एक मधुमक्खी छत्ता बना देता है, छत्ता, अरे जो मधु को खाओ ना कितना मीठा लगता है, लेकिन हमारे सामर्थ्य नहीं, हर पुष्प से मधु को लेकर के मधुमक्खी हम नहीं कर सकते, किसने किया, रूप गोस्वामी, जैसे सुंदर सुंदर फूल खिला हुआ, लेकिन सारे फूल को लेकर गुलदस्ता बनाना, नहीं तो सुंदर सुंदर फूल को लेकर के एक सुंदर सुंदर माला बना करके जब ठाकुर जी की गला में पहनते थे कितना शोभायमान दिखता है। कहते ये सब काम किसने किया, बोले भागवत में पुराण में सारी चीज तो है, लेकिन उसको ले ले करके उन्होंने एक सुंदर जो भक्ति का एक रूप प्रदान किया है ना, किसने किया, श्री रूप गोस्वामी ने किया। इसलिए इसको पहले ऐसे भक्ति का डेफिनेशन किसने नहीं किया, अन्याभिलाषिता शून्यम शून्यम ज्ञान कर्मात्मा वृतम आनुकूल्य कृष्ण आनुशीलनम भक्ति रुतम। इन्होंने जो भक्ति का जो डेफिनेशन दिया, सब शास्त्र में भक्ति का डेफिनेशन दिया, लेकिन उसे सब शास्त्र का सार को लेकर उन्होंने एक श्लोक रूप में दे दिया। इसलिए यहाँ पर कहते हैं श्री रूप गोस्वामी ने ही ये भक्ति को रस रूपता उन्होंने प्रदान किया। और दूसरी चीज यहाँ पर कहते हैं, कहते कभी कभी एक चीज को लेकर के लोग कभी कभी भ्रमित हो जाते हैं, बोले वो कौन सा चीज है, बोले बदलती तत्त्व विदस तत्त्व जज ज्ञानं मध्यम ब्रह्मति परमात्मति भगवान इति सत्यते। कहते एक ही भगवान है, उनका तीन प्रतीति है, एक ब्रह्मा, एक परमात्मा और एक भगवान। हमारे भारत में देखना कुछ लोग हैं जो निराकारी को उपासना करते हैं, कहते हैं हमको निराकारी को उपासना, उनको पता नहीं निराकारी करना है। अभी वहां पर हम गए थे एटा में, किसी ने कहा तुम क्या, हम तो निराकारी दल, भैया निराकारी मतलब क्या, बोले पता नहीं हम सुना निराकारी में हम गए उनको पता नहीं, इसलिए कोई योग साधन में चले जाते, अष्टांग योग में कोई चले जाते, कोई भगवान की भक्ति करते, इस विषय में बड़ी कंफ्यूज। शास्त्र में भी कई कई बताया है, कहते ये ब्रह्म को कोई सर्वश्रेष्ठ रूप में, निराकार को सर्वश्रेष्ठ कई शब्द आया है, हैं कई भक्ति शब्द, कई योग शब्द आया, कभी कभी इसी चीज में कभी कभी उलझ जाते हैं। लेकिन ये माधुर्य का आत्मनि ग्रंथ में श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर ने बोले भैया ये ब्रह्म कौन है, ये परमात्मा कौन है और ये भगवान कौन है, हैं इसलिए ये चीज उन्होंने अच्छे तरह से उन्होंने स्थापन किया। कृष्ण ही यही ब्रह्म नहीं, कृष्ण ये परम ब्रह्म है, ब्रह्म का भी ब्रह्म है, जिसको ब्रह्म कहते हैं कृष्ण गीता में क्या कहते हैं, ब्रह्मण ही प्रतिष्ठा अहम, कि जो निराकार ब्रह्म को प्रतिष्ठा करने वाले मैं हूँ। कृष्ण कौन है, रस वैस रसम जवाया लब्धानंद भवती, जो रस पूर्ण जो रस स्वरूप है वो कौन है, ये कृष्ण, जिसको बताया अखिल रसामृत मूर्ति, जितने सारे रसों का जो मूर्तिमान स्वरूप कौन है, भगवान कृष्ण है। इसलिए जिसको ब्रह्म कहते हैं ये भगवान के अंग का तीन,
इसलिए जिसको उपनिषद में क्या कहते हैं जब अद्वैत ब्रह्मोपनिषद तत्त्वस्य तन्मभाव, इसलिए जिसको उपनिषद ब्रह्म कहता है भगवान की अंग कांति, जो आत्म अंतर्यामी पुरुष स्वसत्ता विभव, जिसको परमात्मा जो अंगुष्ठ परिमाण जो परमात्मा ये भगवान की वैभव नहीं, ये भगवान का प्रकाश है। लेकिन जो सढ़ाई स्वर जो पूर्ण जो भगवान कौन है श्री चैतन्य महाप्रभु कृष्ण कृष्ण ही परिपूर्ण है, जिसके अंदर में छह गुण पूर्ण रूप में क्या किया समग्र सस्य ऐश्वर्यस्य वैचस्य यशस्य श्रेय ज्ञान वैराग्यस्य शरणं भवति, जो छह गुण में जो परिपूर्ण के कौन है भगवान श्री कृष्ण श्री चैतन्य महाप्रभु। इसलिए उन्होंने श्री रूप गोस्वामी ने इस सब चीज को स्थापन किया और माधुर्य कादंबिनी ग्रंथ में उन्होंने इस सब चीज को अच्छे तरह से उन्होंने व्याख्या करते हुए बताए और बताया जो भक्ति है ये स्वतंत्र है, भक्ति किसी का अधीन में नहीं और ज्ञान कर्म योग सबके सब भक्ति की अधीन है, लेकिन भक्ति कौन है ये स्वतंत्र श्री भक्ति इसकी अधीन में, इसलिए भक्ति कैसे स्वतंत्र है और कैसे शब्द प्रयोग किया हम इसको कल समझेंगे। ठीक है हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम Hare Rama